अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ बिन्यामीन फ्रॉम फ्रंटियर एंटरप्राइजेज़। हमेशा की तरह आज फिर हम आपके लिए बहुत ही यूनिक, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग वीडियो लेके आए हैं। जो आज हम आपके लिए प्रोडक्ट लेके आए हैं, इसमें एक फीचर नहीं, 2 नहीं, पूरे 3-3 फीचर इसके अंदर एक ही डिवाइस के अंदर आपको मिलेंगे। देखने में तो आपको एक सादा-सा टेबल लैंप या स्टडी लैंप लग रहा होगा, पर नहीं, इसके अंदर आपको लाइट प्लस साउंड प्लस आपको इसके अंदर अरोमा डिफ्यूज़र भी मिलेगा एक ही के अंदर। और इसके ब्रांड का नाम है जी एमसी स्क्वायर। और ये कोरियन प्रोडक्ट है, और जैसा कि आपको पता है कि कोरियन जो है वो अमेरिकन बेस्ड टेक्नोलॉजी है सारी, और कोरियन की प्रोडक्ट्स बहुत ही सॉलिड होती है। मुझे इसकी जो है बिल्ड क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त लगी थी। काफ़ी हैवी वेट में, तकरीबन 2.5 केजी वेट के अंदर ये लैंप है खाली। और तो मैंने कहा क्यों ना इसकी अनबॉक्सिंग करें, अगर मुझे पसंद आई है तो। डिज़ाइन वाइज, लुक वाइज आपको बिल्कुल नॉर्मल टेबल लैंप की तरह, स्टडी लैंप की तरह लगेगा। फीचर्स इसके अंदर काफ़ी अच्छे हैं, मैं आपको आगे फर्दर भी बताऊंगा। ओपन करेंगे तो आपको ये इस किस्म की चीज़ मिलेगी। ओपन करने के बाद आपको ये देखें, एक अदद बॉक्स मिलेगा इसके अंदर, और उस बॉक्स के अंदर भी आपको डिफरेंट किस्म के कंपार्टमेंट्स मिलेंगे। एक अदद आपको ये देख सकते हैं हैंड फ्री मिलेगी इसके अंदर। हैंड फ्री के बाद अगर आप देखें इसके अंदर, आपको हैंड फ्री का जो फीचर है वो मैं आपको बाद में बताऊंगा। इसके अलावा आपको इसके अंदर से ये जो देख सकते हैं आप, पैक है, ये बेसिकली अरोमा डिफ्यूज़र के जो है पैचेज़ हैं। ये आपको नॉर्मल मार्केट में भी मिल जाते हैं, अवेलेबल है। मैंने दराज पे भी और आगे पीछे देखे थे, पैचेज़ इस तरह के मिलते हैं। और इसके बाद आपको इसके अंदर से एक अदद यूज़र मैनुअल मिलेगी, जिसके अंदर आपको सारी की सारी पूरी इसकी डिटेल मिलेगी, इसके अंदर लिखी हुई है सारी। और अगले आप बॉक्सेस खोलेंगे तो आपको इसके अंदर से एक अदद सप्लाई और एक तार मिलेगी। सप्लाई की बात की, जो सप्लाई इसकी जो है प्रॉपर लैपटॉप टाइप की सप्लाई है, और 12 वोल्ट 3.3 एम्पेयर के ऊपर ये रन करता है। और जो अच्छी प्रोडक्ट होती है तो उसके साथ जो चीज़ें होती हैं वो भी बहुत, एक्सेसरीज भी बहुत हाई बिल्ड क्वालिटी की होती हैं। इसकी सप्लाई बहुत बड़ी, और बड़ी लैपटॉप टाइप की सप्लाई इसके साथ है। तो इसीलिए मैं कहता ये नॉर्मल नहीं है प्रोडक्ट। ये है जी इसकी फर्स्ट लुक ऑफ द प्रोडक्ट। ये आप देख सकते हैं इसको। ये इसकी ऊपर वाली साइड है, यहाँ पे एलईडीज लगी हुई हैं। ये इसको क्लोज करके देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको नजर आएगा ये। और अगर डिटेल की इसकी अब बात की जाए, हमने, आप देख सकते हैं गोल गोल डिजाइन है सारा, ये ऊपर पैकिंग चढ़ी हुई। नीचे देखें आप, नीचे कारपेटेड बेस है, इसकी एंटी स्लिप ग्रिप दी हुई है इसके अंदर। बट वेट बहुत ज्यादा है, खाली नीचे वाली बेस का जो वेट है वो तकरीबन 2 केजी के करीब इसका वेट है। और ये ऊपर से देखें, इसमें टिल्ट की ऑप्शन भी मौजूद है, लेफ्ट राइट आप कर सकते हैं। इसके अलावा एक छोटा सा स्पीकर सामने दिया हुआ है इस जगह पे, ये वो भी मैं देखूंगा किस चीज़ का है। तो ऊपर आप ग्रे कलर, नीचे आप देखें सारा ब्लैक है। उसके ऊपर स्टिकरिंग हुई हुई है, वो मैं अभी रिमूव नहीं कर रहा। ये होल छोटे छोटे जो दिए हुए हैं, ये स्पीकर्स के होल हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ है इसके अंदर, नीचे जो दिया हुआ है ये इसका पैनल है। पैनल में अप डाउन और लेफ्ट राइट पे 2 बटन और दिए हुए हैं, एक राइट पे और एक लेफ्ट पे। इसको फ्रंट से अगर ओपन करें तो सामने एक आप देख सकते हैं छोटी छोटी लाइट्स दी हुई हैं। 4 लाइट्स हैं ये। ऊपर दिए हुए इसके अंदर मोड्स हैं 3। ये उस मोड्स की लाइट है। नीचे अरोमा की एक है, और एक इसके अंदर साउंड्स की लाइट दी हुई है। ये जो टॉप वाला है, एक, दो, और इसके नीचे तीसरा है। ये 3 जो है ये रिलेटेड है लैम्प के साथ। इसके नीचे साउंड है, और इसके नीचे जो है ये अरोमा की दी हुई है इसकी। इसके अलावा आपको जो इसके अंदर देखने को चीज़ मिलेगी इस टेबल लैंप, स्टडी लैंप के अंदर, वो साइड में इसके एक पॉकेट दिया हुआ है। जो साइड वाला पॉकेट है उसके अंदर आपका अरोमा डिफ्यूज़र है ये। और यहाँ पे देखें, इसको हमने अभी ऑन किया है। ऑन करने के बाद ये देखें ब्लू लाइट अभी आई हुई है टॉप वाली, ये वाइट लाइट है इसकी। ये इसके मोड्स हैं। इसको आप अपने मुताबिक चेंज भी कर सकते हैं। इसी तरह इसके अंदर डिफरेंट किस्म की लाइट्स हैं, ये मैं चेंज कर करके आपको दिखाऊंगा। इसके नीचे डिफरेंट फीचर्स हैं, प्लस माइनस भी कर सकते हैं इस लाइट को। इसमें एक वाइट, ब्राइट वाइट है, एक इसके अंदर वार्म है, और एक इसके अंदर गोल्डन लाइट है। ये 3 लाइटें इसके अंदर मौजूद है, और लाइट इतनी ज़बरदस्त किस्म की है इसकी, वो भी मैं आपको अभी लाइट ऑफ करके दिखाता हूँ। ये देखिए, लाइट आंखों में चुभती नहीं है, बहुत सॉफ्ट लाइट है इसकी। और प्लस माइनस करके आप लाइट को इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं अपने हिसाब से। और उस तरफ जो दिए हुए वो साउंड मोड है, इस तरफ दिए हुए लाइट की ये दी हुई है इसकी 3 अदद डिफरेंट किस्म की शेड्स। ये बेसिकली 2000 से लेके 8000 तक तकरीबन जो है इसके शेड जो है लाइट का वो वेरी कर रहा है, डिपेंडिंग ऑन आप कौन सा चूज कर रहे हैं, गोल्डन, वार्म या ब्राइट वाइट। ये इसकी लाइट जो है, इसको आप ये देखें, अभी मैं फर्दर और आपको दिखा रहा हूँ।
लाइट के बारे में कि इसको आप और किस तरह रन कर सकते हैं। इसके अलावा जो है इसके साथ एक हैंड फ्री दी हुई है। ये हैंड फ्री है, इसकी हैंड फ्री के अब क्या फीचर हैं, क्यों दी हुई है हैंड फ्री, ये अब मैंने लाइट ऑन की हुई है। हैंड फ्री को आगे प्लग इन करेंगे, इस जगह पे वो जो लेफ्ट वाला बटन है इसको प्रेस करेंगे तो इसके अंदर दो साउंड है। एक आपको मिलेगी वेव्स की साउंड इसके अंदर, और दूसरी आपको मिलेगी फॉरेस्ट की साउंड विद बर्ड्स। तो ये बेसिकली आपका सादा लैंप नहीं है, आप रूम में बैठे हुए इसके साथ स्पीकर भी अटैच कर सकते हैं, और स्पीकर अटैच करके आप जो है अगर आपने सुकून करना है तो आप साथ वेव्स की साउंड ऑन करके मज़े से बैठें और इन्जॉय करें, या वर्क कर रहे हैं तो आप उसी हिसाब से इसकी साउंड ऑन करके इससे आउटपुट ले सकते हैं। आगे आउटपुट की पिन दी हुई है इन्होंने, वहाँ पे आप किसी किस्म का स्पीकर, हैंड फ्री कोई भी चीज़ लगा के इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद सब पूछते होंगे अब जो है इसकी तीसरी चीज़, वो जो साइड में पॉकेट है अरोमा डिफ्यूजर वाली, अब उसका फंक्शन क्या है बेसिकली, उसको आपने चला, उसके अंदर एक छोटी सी दी हुई है इन्होंने, एक आप कह सकते हैं प्लास्टिक का एक बेस दी हुई है, उसको बाहर निकाल के उसके अंदर आप अरोमा लगा के इजीली उसको भी आप यूज कर सकते हैं। ये मैंने निकाली है अभी, ये पॉकेट है उसकी। इसके अंदर आपने जो है पैच डाल के, ये वाला पैच डाल के आप लगा के इसमें दोबारा इंसर्ट कर दें और आप खुशबू का भी मजा ले सकते हैं साथ साथ। और एक पैक के अंदर मल्टीपल पाउचेस मौजूद हैं, एक पैच के अंदर एक सिंगल पैच नहीं है पैकेट के अंदर, इसके अंदर मल्टीपल पैचेस मौजूद हैं। तो ये इसके थे फीचर। और ये पैकेट आपको कहीं से भी इजीली बड़ा छोटा डिफरेंट पैचेस मौजूद होते हैं, मिलते हैं मार्केट के अंदर भी है। और ये पैच की जैकेट है, इसको आपने यूं प्रेस करना है जस्ट, और ये अंदर फिट हो जाएगी। तो ये थी जी इसकी प्रोडक्ट की पूरी वीडियो। आपको मैं इसकी डिटेल भी बता चुका हूँ, इसकी वर्किंग भी दिखा चुका हूँ, मल्टीपल फीचर्स के साथ है। तो ये थी जी हमारी अनबॉक्सिंग वीडियो MC स्क्वायर लक्स स्टैंडिंग लैंप की। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए। अल्लाह हाफिज़।